In the previous videos, we have discussed about the background of the play, the period in which it is supposed to have been written, the unique qualities of the play for which it is considered as a major work in English literature. We also discussed about the author of the play, about whom some information is given in the prologue of the play. Then I also introduced you to the important characters of the play. If you haven't gone through those videos, you can watch them to have a better understanding about the work. I have provided the link of those videos in the description of this video. You can also click on the I button on the top right corner of this video to watch them. In this video, I am going to present a brief and simple summary of the play. So, grab your pen and notebook to note down the important points. Let's start. Summary. The play is divided into 10 acts, namely, number 1, the gems are left behind, number 2, the shampooer who gambled, number 3, the hole in the wall, number 4, Madanika and Sharvilaka, number 5, the storm, number 6, the swapping of bullock carts, number 7, Aryaka's escape, number 8, strangling of Vasant Sena, number 9, the trial, number 10, the end. Now, let's start with the act-wise summary. Act 1. The gems are left behind. This act is set in Charudatta's house in the evening of the first day. Charudatta is in his house with his friend Maitreya, talking about the sufferings of poverty. Just then, we find Sansthanaka and his courtier pursuing Vasantsena. Sansthanaka makes degrading offers of his love to Vasantsena, which she annoyingly rejects. Running away from Sansthanaka, Vasantsena slips into Charudatta's house. Maitreya recognizes her. Later, Vasantsena leaves a casket of jewels there and returns her home. तो पहले एक्ट का नाम है द जेम्स आर लेफ्ट बिहाइंड। नाटक के पहले अंक की शुरुआत होती है पहले दिन के शाम को। चारुदत्त अपने मित्र मैत्रेया के साथ अपने घर पर है। वह दोनों आपस में बातचीत कर रहे हैं। दोनों के बातचीत से पता चलता है कि गरीबी बहुत ही बुरी चीज होती है। उसी समय संस्थानक एक दरबारी के साथ वसंतसेना का पीछा करता है। वह वसंतसेना से आकर्षित है, जिसके बारे में वह वसंतसेना को बताता है, पर उसकी बुरी नीयत देखकर वह उसे डांटकर भगा देती है। उससे भागते भागते वसंतसेना अचानक चारुदत्त के घर में घुस जाती है। संस्थानक उसका पीछा करना छोड़ देता है। मैत्रेया, जो वसंतसेना को पहले से जानता है, घर के द्वार पर ही उसे पहचान लेता है। वसंतसेना अपने आभूषण चारुदत्त के पास छोड़ देती है, ताकि अंधेरे में उसके गहनों की शोर से संस्थानक फिर उसके पीछे ना पड़ जाए। वह यह भी सोचती है कि गहने वापस लेने के बहाने से वह चारुदत्त से फिर से मिल पाएगी। एक्ट 2, द शैम्पुअर हु गैम्बल्ड। द सेकेंड एक्ट टेक्स प्लेस द नेक्स्ट डे इन वसंतसेनाज हाउस। वसंतसेना कन्फेसेस टू हर मेड मदनिका अबाउट हर लव फॉर चारुदत्त। After a while, the shampooer appears in the street who is running away from the gambling master and a gambler. They pursue the shampooer for 10 gold pieces that he has lost in the gambling house. To escape from them, the shampooer enters Vasantsena's house. When Vasantsena learns that the shampooer had once served Charudatta, she pays for him. The grateful shampooer then resolves to become a Buddhist monk. But when he leaves Vasantsena's house, he is attacked by a runaway elephant. However, he is saved by one of Vasantsena's servant. तो दूसरा एक्ट है द शैम्पुअर हु गैम्बल्ड। दूसरा एक्ट वसंतसेना के घर पर शुरू होता है। वसंतसेना अपनी दासी मदनिका को यह बताती है कि वो चारुदत्त को पसंद करती है। उधर शैम्पुअर जुए में हार कर जुए के अड्डे से भाग जाता है और कुछ लोग उसका पीछा करने लगते हैं। वे उनसे जुए में हारे हुए 10 सोने के सिक्के चाहते हैं। उनसे बचने के लिए वह वसंतसेना के घर के अंदर चला जाता है। जब वसंतसेना को पता चलता है कि शैम्पुअर चारुदत्त का दास रह चुका है, तब वह 10 सोने के सिक्के देकर उसे लोगों से बचा लेती है। शैम्पुअर उसको धन्यवाद कहता है और सम्मान भरा जीवन पाने के लिए एक बौद्ध भिक्षु बनने का इरादा करता है। जब वह घर से बाहर निकलता है तो एक हाथी उसके ऊपर हमला कर देता है। हाथी के हमले से वसंतसेना का एक दास उसे बचाता है। एक्ट 3, द होल इन द वॉल। The third act is set in Charudatta's house the night following the second day.
Charudatta and Maitreya returns from a concert and go to sleep. After a while, Sarvilaka makes a hole in the wall of Charudatta's house and steals away the casket of jewels which Vasant Sinha had left. Charudatta wakes to find that the casket is stolen. His wife gives him her pearl necklace to give it to Vasant Sinha as a compensation. तो तीसरा एक्ट है द होल इन द वॉल। तीसरे एक्ट की शुरुआत दूसरे दिन की रात चारुदत्त के घर पर होती है। चारुदत्त और मैत्रेया संगीत कार्यक्रम से वापस लौटते हैं और सो जाते हैं। रात में शर्विलक वहां आकर चारुदत्त के घर के दीवार में छेद कर देता है और उसके घर से अनजाने में वसंत सिन्हा के आभूषण चुरा लेता है। जब चारुदत्त जागता है तो उसे पता चल जाता है कि आभूषण चोरी हो गए हैं। चारुदत्त को परेशान देखकर उसकी पत्नी धूता उसे अपना मोतियों वाला हार दे देती है ताकि वह आभूषण के बदले यह हार वसंत सिन्हा को दे सके। एक्ट 4, मदनिका एंड शर्विलका। द फोर्थ एक्ट टेक्स प्लेस इन वसंत सिन्हाज हाउस द थर्ड डे। शर्विलका कम्स विद द जेम कैस्केट टू वसंत सिन्हाज हाउस टू बाय मदनिकाज फ्रीडम। वसंत सिन्हा नेग्लेक्ट्स द फैक्ट दैट द जेम कैस्केट इज स्टॉलन। शी एक्सेप्ट इट फ्रॉम शर्विलका एंड फ्रीज मदनिका। As Sharvilaka leaves the house, he hears that his friend Aryaka, who had been captivated by King Palaka, has escaped and is being pursued. He departs to help him. After a while, Maitreya comes to Vasant Sinha on behalf of Charudatta with the pearl necklace to pay for her stolen jewel casket. Assuming it an opportunity to meet Charudatta once again, she accepts the necklace. Chauthe act ka naam hai Madhunika and Sharvilaka. Chautha act Vasant Sinha ke ghar par shuru hota hai. शर्विलका चुराए हुए आभूषण के साथ वसंत सिन्हा के घर आ जाता है। वसंत सिन्हा अपने आभूषण तुरंत पहचान लेती है पर फिर भी वह अपने ही आभूषण के बदले मदनिका को आजाद कर देती है ताकि मदनिका और शर्विलका शादी कर सकें। वह खुश है कि मदनिका अब एक वधू बन जाएगी। तभी शर्विलका सुनता है कि आर्यक, जिसे दुष्ट राजा पालक ने बंदी बना लिया था, उसकी कैद से भाग गया है। क्योंकि शर्विलका उसका मित्र है, वह उसकी सहायता के लिए वहां से चला जाता है। उसके बाद मैत्रेया यानी चारुदत्त का दोस्त वसंत सिन्हा के पास आता है ताकि चोरी हुए आभूषण के बदले वह चारुदत्त की तरफ से वसंत सिन्हा को मोतियों वाला हार दे सके। वसंत सिन्हा इसे चारुदत्त से मिलने का अवसर समझ मोतियों वाला हार अपने पास रख लेती है। एक्ट 5, द स्टॉर्म। इन द इवनिंग ऑफ द थर्ड डे व्हेन चारुदत्ता इज इन द गार्डन ऑफ हिज हाउस, अ सर्वेंट फ्रॉम वसंत सिन्हा कम्स टू अनाउंस वसंत सिन्हाज अराइवल। Vasant Sinha and the courtier discusses about the violence and beauty of the storm that has suddenly arisen. On reaching Charudatta's garden, Vasant Sinha dismisses the courtier, enters the garden and explains to Charudatta how she again got back her jewel casket. The storm intensifies, compelling Vasant Sinha to stay at Charudatta's house for the night. Panchwa act hai, the storm. Teesre din ki shaam, jab Charudatta apne ghar ke bagiche mein hota hai, वसंत सिन्हा का दास आकर उसे बताता है कि वसंत सिन्हा उससे मिलने आ रही है। वसंत सिन्हा और एक दरबारी अचानक आए तूफान के बारे में आपस में बातचीत करते हैं। बगीचे पहुंचकर वसंत सिन्हा दरबारी से जाने को कहती है और खुद बगीचे के अंदर चली जाती है। वह चारुदत्त से मिलकर उसे बताती है कि कैसे उसके आभूषण फिर से उसके पास आ गए। तभी तूफान और बढ़ जाता है जिसके कारण वह चारुदत्त के घर रुकने पर विवश हो जाती है। Act 6, The Swapping of Bullock Carts. The next morning, Vasant Sinha meets Roha Sinha, Charudatta's son, who is upset because he is not given his gold cart to play. He has been given a clay cart instead, which he does not like. Vasant Sinha, seeing him sad, fills the clay cart with her jewels so that he can get a gold cart made for himself. After a while, Charudatta's servant comes with his bullock cart to take Vasant Sinha to the garden, where she is to meet Charudatta. While Vasant Sinha is getting ready, he drives away to get a cushion. Just then, Sansthanaka's servant stops there with his bullock cart. Vasant Sinha sits inside this cart and the cart departs. Soon, Charudatta's servant returns with his cart and the escaped prince Aryaka hides inside this cart. Two policemen arrive searching for Aryaka. One of them discovers him but decides to let him go. He deceives the second policeman and allows Aryaka to escape. Act 6, The Swapping of Bullock Carts. अगले दिन सुबह वसंत सिन्हा चारुदत्त के पुत्र रोहसेना से मिलती है। रोहसेना दुखी है क्योंकि उसे खेलने के लिए सोने की गाड़ी की जगह मिट्टी की गाड़ी दी गई है।
उसे दुखी देखकर वसंत सिन्हा उसे अपने आभूषण दे देती है ताकि वह उनसे अपने लिए एक सोने की गाड़ी बनवा सके। कुछ देर बाद चारुदत्त की गाड़ी वसंत सिन्हा को लेने वहां आती है ताकि वसंत सिन्हा चारुदत्त से बगीचे में मिल सके। लेकिन उसी समय वहां एक और गाड़ी आती है जो संस्थानक की है। वसंत सिन्हा अनजाने में संस्थानक की गाड़ी में बैठ जाती है और गाड़ी चल पड़ती है। उधर चारुदत्त की गाड़ी में आर्यक आकर बैठ जाता है ताकि राजा के सैनिकों से छुप सके। तभी दो सैनिक वहां आ जाते हैं। उनमें से एक आर्यक को खोजने के लिए चारुदत्त की गाड़ी में झांकता है। वह आर्यक को देख तो लेता है लेकिन उसे बंदी नहीं बनाता। दूसरे सैनिक से झगड़ा कर वह आर्यक को भाग जाने का अवसर देता है और चारुदत्त की गाड़ी उसे लेकर वहां से चली जाती है। एक्ट 7, आर्यकाज एस्केप। द सेम डे चारुदत्ता'स कार्ट अराइव्स एट हिज गार्डन विद आर्यका हिडन इनसाइड इट। चारुदत्ता डिस्कवर्स हिम, रिमूव्स हिज चेन्स एंड लेंड्स हिम हिज कार्ट एंड देन ही लीव्स द गार्डन। एक्ट 7, आर्यकाज एस्केप। चारुदत्त की गाड़ी उसके बगीचे के पास आकर रुक जाती है। चारुदत्त आर्यक को उसमें देखकर उसकी बीड़ियां खोल देता है। वह उसे अपनी गाड़ी भी दे देता है और फिर बगीचे से चला जाता है। एक्ट 8, द स्ट्रैंगलिंग ऑफ वसंत सिन्हा। अ बुद्धिस्ट मंक, द शैम्पोर ऑफ द सेकेंड एक्ट, एंटर्स द गार्डन। आफ्टर सम टाइम संस्थानका ऑल्सो कम्स देयर विद द कोर्टियर एंड द मंक फाइंड्स इट डिफिकल्ट टू एस्केप फ्रॉम संस्थानका बट समहाउ ही मैनेजेस टू एस्केप। संस्थानका'स कार्ट अराइव्स विद वसंत सिन्हा इनसाइड इट। संस्थानका डिस्कवर्स हर एंड अगेन परसूज हर विद इंसल्टिंग ऑफर्स ऑफ लव। व्हेन शी रिपल्सेस हिम, संस्थानका गेट्स रिड ऑफ ऑल द विटनेसेस एंड स्ट्रैंगल्स हर एंड लीव्स हर फॉर डेड इन द गार्डन। व्हेन संस्थानका लीव्स, द बुद्धिस्ट मंक रिटर्न्स एंड फाइंडिंग वसंत सिन्हा स्टिल अलाइव टेक्स हर टू द मोनास्ट्री। ही नर्सेस हर बैक टू हेल्थ। आठवां एक्ट है द स्ट्रैंगलिंग ऑफ वसंत सिन्हा। शैम्पुअर, जो अब एक बौद्ध भिक्षु बन चुका है, बगीचे में आता है और थोड़ी देर बाद संस्थानक भी एक दरबारी के साथ वहां आ जाता है। संस्थानक बौद्ध भिक्षु को बुरा भला कहने लगता है। किसी तरह बौद्ध भिक्षु वहां से भाग जाता है। तभी संस्थानक की गाड़ी वसंत सिन्हा को लेकर वहां पहुंचती है। संस्थानक वसंत सिन्हा को देखकर फिर से उसके पीछे पड़ जाता है। वसंत सिन्हा पहले की तरह फिर से उसे डांट देती है, लेकिन इस बार संस्थानक सभी लोगों को वहां से भगाकर वसंत सिन्हा का गला घोंट देता है। यह सोचकर कि वसंत सिन्हा उसके हाथों मर गई है, वह पत्तों से उसे ढक देता है और बगीचे से भाग जाता है। बौद्ध भिक्षु, जो वसंत सिन्हा की चीख सुन लेता है, वहां आकर उसे होश में लाता है और उसे अपने साथ मठ में ले जाता है। एक्ट 9, द ट्रायल। द नेक्स्ट डे संस्थानका एक्यूजेस चारुदत्ता ऑफ मर्डरिंग वसंत सिन्हा फॉर हर मनी। In the course of the trial, it appears evident that Vasant Sena had spent the night at Charudatta's house, that she met Charudatta in the garden, and that there was a struggle in the garden that ended with the murder of Vasant Sena. Charudatta's friend Maitreya also arrives there during the trial, with the jewels that Vasant Sena had given to Charudatta's son. The jewels fall on the floor during a short struggle between Maitreya and Sansthanaka. All these evidences lead to the conclusion that Charudatta had killed Vasant Sena for her wealth. He is sentenced to be executed. तो नौवां एक्ट है द ट्रायल। अगले दिन संस्थानक वसंत सिन्हा की हत्या का आरोप चारुदत्त पर लगा देता है। वह कहता है कि चारुदत्त ने पैसों की लालच में वसंत सिन्हा को मार दिया। सुनवाई के दौरान सारे सबूत चारुदत्त के खिलाफ नजर आते हैं। वसंत सिन्हा का चारुदत्त के घर रात बिताना, उसका चारुदत्त से बगीचे में मिलना, बगीचे में संघर्ष के निशान मिलना, ये सारी बातें चारुदत्त के विरुद्ध साबित होती हैं। इसी बीच मैत्रेया भी वहां आ जाता है। उसके पास वे आभूषण भी होते हैं जो वसंत सिन्हा ने रोहसेना यानी चारुदत्त के बेटे को दिए थे। तभी संस्थानक के साथ एक छोटी सी झड़प में मैत्रेया से वे आभूषण गिर जाते हैं और न्याय सभा के सामने आ जाते हैं। आखिरकार ये साबित हो जाता है कि चारुदत्त ने ही उसके आभूषण के लिए वसंत सिन्हा की हत्या की है। उसे मृत्युदंड की सजा सुनाई जाती है। एक्ट 10, द एंड। द सिक्स्थ डे Two herdsmen take Charudatta to the place of execution. Charudatta farewells his son and his friend Maitreya. But one of Sansthanaka's servant comes forward to reveal the truth about Charudatta's innocence. Yet, nobody believes him because of Sansthanaka's strong position and cunning arguments. When the herdsman is preparing for Charudatta's execution, Vasant Sena arrives along with the monk.
Her appearance proves Chaudhata's innocence. Just then, a news arrives that Aryaka has killed and supplanted the former king Palaka. The new king Aryaka also declares a reward for Chaudhata and frees Vasant Sena from the obligation of living as a courtesan. Also, Sansthanaka is brought before Charudatta to be sentenced by him, but he pardons him. Charudatta and Vasant Sena can now live together. And in this way, the play ends happily. दसवां एक्ट है द एंड। छठे दिन दो जल्लाद यानी वे लोग जो चारुदत्त को मृत्यु दंड देंगे चारुदत्त को अपने साथ ले जाते हैं। चारुदत्त अपने पुत्र रोहसेना और मैत्रेया से विदाई लेता है। तभी संस्थानक का एक दास वहां आकर चारुदत्त को निर्दोष बताता है, लेकिन संस्थानक अपनी चालाकी से उसकी बात दबा देता है। जब जल्लाद चारुदत्त को मृत्युदंड देने के लिए तैयार कर रहे होते हैं, तभी वहां वसंत सेना और बौद्ध भिक्षु आ जाते हैं। चारुदत्त निर्दोष साबित हो जाता है क्योंकि वसंत सेना जीवित है, यानी चारुदत्त मृत्युदंड से बच जाता है और अब दोष संस्थानक पर लग जाता है। तभी खबर आती है कि आर्यक ने राजा पालक को मार डाला है और अब वह राज्य का नया राजा है। राजा बनकर आर्यक चारुदत्त को इनाम देता है, उसे अपने दरबार में अधिकारी बना देता है और वसंत सेना को भी नगर वधु के दायित्व से मुक्त कर देता है। यानी अब वसंत सेना वधु बनकर चारुदत्त के साथ रह सकती है। संस्थानक को चारुदत्त के पास लाया जाता है ताकि वह उसे सजा दे, पर चारुदत्त उसे माफ कर देता है। इस तरह नाटक मृच्छकटिका यानी द लिटिल क्ले गॉड का सुखांत होता है।